આજે દેશભરમાં કૃષ્ણ જન્મોત્સવની ઉજવણી થઈ રહી છે ત્યારે સુરતના જહાંગીરપુરા વિસ્તારમાં આવેલ ઇસ્કોન મંદિર કૃષ્ણમય બન્યું છે ભગવાનના અલૌકિક શણગારથી ભક્તો ભાવ વિભોર થયા હતા આજે દેશભરમાં કૃષ્ણ જન્મોત્સવની ઉજવણી થઈ રહી છે હર્ષો ઉલ્લાસપૂર્વક જન્માષ્ટમીના પાવન પર્વની ઉજવણી મંદિરોમાં કરવામાં આવી રહી છે ત્યારે સુરતના જહાંગીરપુરા વિસ્તારમાં આવેલ ઇસ્કોન મંદિરમાં વહેલી સવારથી જ કૃષ્ણમય માહોલ જોવા મળ્યો છે વહેલી સવારથી ભગવાન શ્રી કૃષ્ણના અને લાડલી રાધિકાના દર્શન અર્થે ભક્તોનો અવિરત પ્રવાહ ઉમટી પડ્યો છે અલગ અલગ જિલ્લામાંથી દર્શન અર્થે ભક્તોની લાંબી કતારો ઇસ્કોન મંદિરમાં જોવા મળી છે મંદિરમાં હરે કૃષ્ણ હરે રામાના નાદ સાથે ભક્તો કૃષ્ણમય ભક્તિમાં લીન દેખાયા છે ભગવાન અલગ અલગ ઝાંખીઓના ભક્તો દ્વારા દર્શન કરવામાં આવ્યા છે ઇસ્કોન મંદિર સુરત દ્વારા પણ બાળ ગોપાલના અલગ અલગ લીલાઓ અને ઝાંખીઓ પ્રસ્તુત કરવામાં આવી છે આ સાથે બાળ ગોપાલના પારણા પણ કરાવી રહ્યા છે ભગવાન શ્રી કૃષ્ણને અદ્ભુત વાઘાનો શણગાર કરાયો છે

सबको जन्माष्टमी का बहुत बहुत शुभकामना भगवान कृष्ण आप सबके ऊपर कृपा बनाए रखे और आप लोग सुखी रहिए शांति रहिए और आप लोगों के मन भगवान के चरण में बनी रहे आज कृष्ण जन्माष्टमी बड़े धूमधाम से स्कन मंदिर जहांगीरपुरा से देख रहे हैं कितने हजारों लोग आ रहे हैं दर्शन कर रहे हैं प्रसाद ले रहे हैं सबके लिए प्रसाद की व्यवस्था है और देखिए कितने स्पेशल ड्रेस भगवान पहने हुए हैं वृंदावन से ये ड्रेस बन के आया है स्पेशली तीन लाख पचास हजार का ये ड्रेस है आप देखिए बैकड्रॉप देखिए सब कुछ तो एकदम इतने व्यवस्थित है और सब लोगों के लिए दर्शन करने के भी की भी पूरा व्यवस्था की गई है लोग जाएंगे दर्शन करेंगे फर्स्ट क्लास इसकी व्यवस्था की गई है तो सारे सूरतवासियों को निवेदन है आपको जब भी समय मिलेगा आप लोग आइए दर्शन कीजिए सवेरे से भजन कीर्तन प्रवचन चालू है अभी भी कीर्तन चालू है पूरा दिन कीर्तन चालू रहेगा और शाम को आरती के, के बाद जो डोनर है तो डोनर उनका अभिषेक वो लोग करेंगे बाल गोपाल का उसके बाद भोग लगेगा आरती होगा और फिर रात को बारह बजे सबके लिए अनुकल्प प्रसाद की व्यवस्था है तो पूरा दिन भजन कीर्तन प्रवचन में प्रसाद में पूरा दिन रहेगा तो सारे वासियों को निवेदन है आप लोग कृष्ण जन्माष्टमी आइए क्योंकि मनुष्य जीवन बड़ा दुर्लभ है ये जीवन में अगर भगवान की भजन कीर्तन नहीं हुआ तो ये जीवन विफल गया और कलि में सबसे सहज सरल उपाय भगवान को प्राप्त करने के लिए वो है भगवान की नाम हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम राम राम, राम हरे हरे पूरा विश्व में इसपन की मंदिर जहां जहाँ है सारे देश में विदेश में ये कृष्ण जन्माष्टमी पालन हो रहा है तो सारे लोगों को हाथ जोड़ के नम्र निवेदन करता हूँ मनुष्य जीवन मिला भजन कीर्तन के बगैर अधूरा है इसलिए कलिग में नाम आधार है भगवान का दिव्य नाम आपको भगवान के धाम में ले जाएगा इसलिए सारे लोगों को निवेदन करता हूँ कम से कम आप जन्माष्टमी में उपवास रखिए भगवान का नाम जप कीजिए कीर्तन कीजिए और आपकी मन भगवान की चरण में लगी रहे आज की कृष्ण जन्माष्टमी में आप सबको यही निवेदन है हरे कृष्णा bureau report h24 news surat